ये जालिम लड़की बकरी पे कभी उबलता हुआ लावा डालती तो कभी गर्म लोहे के डंडे से मारती और खुद पूरे दिन नशे में रहती और कोई काम नहीं करती और बकरी को गांव में से खाना चोरी करने को कहती। बकरी गांव में जाकर लोगों का खाना चोरी कर लेती। बकरी ये सब अपने बच्चे के लिए करती। एक दिन गांव वालों ने बकरी को खाना चोरी करते हुए पकड़ लिया और बकरी को उबलते हुए पानी के अंदर डाल दिया। बकरी बहुत तड़पी और खाली हाथ घर आई तो लड़की ने बकरी को पेड़ के ऊपर उल्टा लटका दिया और बकरी के बच्चे भूख से तड़पते हुए बकरी के गोद में सो गए। सुबह जैसे ही बकरी सोकर उठी तो बकरी के दोनों बच्चे गायब थे, क्योंकि लड़की ने शराब लेने के लिए दोनों बच्चों को कसाई को बेच दिया था। बकरी रोती हुई चिल्लाती रही। वो अपने बच्चों को आंखों के सामने मरा देख चीख चीख कर रोने लगती है और अपने दोनों बच्चों की याद में कुएं में कूदकर अपनी जान दे देती है इस माँ के